शर्त लगा लो, इस वीडियो के एंड तक आपको भी जमाई आ जाएगी। कभी सोचा है कि जमाई आखिर देखने से क्यों आती है? ये सिर्फ हवा का गेम नहीं, असल में इसका राज बहुत गहरा है। साइंटिस्ट्स के अकॉर्डिंग जब हम किसी को यौन करते देखते हैं, हमारा ब्रेन उनकी फीलिंग्स कॉपी करता है। इंसान के अंदर एम्पैथी मतलब दूसरे के जज्बात महसूस करने की ताकत होती है। चाहे दुनिया कितनी भी अलग लगे, लेकिन एक छोटी सी जमाई हमें कनेक्ट करता है। ऐसे इंटरेस्टिंग ज्ञान के लिए बिल्लू 3D को सब्सक्राइब करें।